फ्रेंड्स ये अपने पास है NS 200 17 मॉडल और ये 125 2013 मॉडल। तो अपन इस समय बढ़िया पहाड़िया पे, ये थोड़ी लोकेशन देख लो आप। तो फ्रेंड्स ऐसा है, अपन करेंगे इनका साउंड, मतलब साउंड कंपैरिजन करेंगे किस गाड़ी में कितना प्रकार, मतलब किस हिसाब साउंड आता है, तेज़ आता है, मध्य आता है। जबकि ये 120 मतलब एक छोटी सी वीडियो बनाते हैं और करते हैं साउंड कंपैरिजन वीडियो, ठीक है। तो आप सुनो गाड़ियों का साउंड, बस बंद करके डबल आते हैं और करते हैं साउंड कंपैरिजन वीडियो, ठीक है। तो आप सुनो गाड़ियों का साउंड। तो फ्रेंड्स ये इस समय अपन साउंड आपको सुनाने वाले हैं NS 125 का, ठीक है। तो इसका साउंड सुनो आप, बहुत स्मूथ साउंड है। फ्रेंड्स आपने 125 का साउंड तो सुन ही चुके हो, अब अपनी प्यारी NS 200 इसका साउंड सुनो आप। इसमें का कुछ इसका कुछ साउंड है। अब आप कमेंट में बताना कौन सी गाड़ी का ज़्यादा साउंड है और कम है। सभी को मालूम नॉर्मल सा NS 125 का कम साउंड है, लेकिन अब फिर भी आप कमेंट में बताना, ठीक है।